बकरा मंडी डेरा गाजी खान में माशाल्लाह से 3 बच्चों वाले बकरे 1 लाख रुपए के अंदर माशाल्लाह से 3 बच्चों वाले बकरी आप देखें राजनपुरी क्रॉस के अंदर बकरे माशाल्लाह 3 बच्चों वाले फाइनल 1 लाख रुपए डिमांड। अगर आप दोस्तों को चाहिए तो इंशाल्लाह ताला आप हसन गोट फार्म पे रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह हवाना वगैरह भी बिल्कुल अच्छा है माशाल्लाह, तकरीबन 2 से 3 लीटर माशाल्लाह से दूध है। इनकी थैली उतार के भी मैं आप दोस्तों को चेक करवा देता हूँ माशाल्लाह से। और ये इनका दूध भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह तकरीबन 3 से 4 लीटर इनका चोला लगा दें भाई माशाल्लाह से। ये बकरी आप देखें, अगर आप दोस्तों को चाहिए तो फाइनल 1 लाख रुपए इनकी डिमांड है। ये बकरा मंडी डेरा गाजी खान में माशाल्लाह से मौजूद है।